क्या आप जानते हैं दोस्तों, दुनिया का सबसे महंगा विमान अमेरिका का B2 स्टील्थ बॉम्बर्स है, जिसकी कीमत $1 बिलियन यानी 7,900 करोड़ रुपए है। B2 को संचालित करने में लगभग $1,35,000 यानी कि 1.07 करोड़ रुपए प्रति घंटे का खर्च आता है। यह विमान इतना घातक है कि अमेरिका ने किसी भी देश को अब तक इसे बेचा नहीं है। अमेरिका के पास ऐसे 21 विमान हैं। यह विमान 50,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भरने में सक्षम है। B2 स्टील्थ बॉम्बर 16 परमाणु बम ले जा सकता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।